बुलेट ट्रेन जो भारत सरकार का ड्रीम प्रोजेक्ट है, जिसके लिए सभी भारतवासी इंतजार कर रहे हैं, आखिर वो शुरू कब होगी। चलिए जानते हैं बुलेट ट्रेन के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें। ये बुलेट ट्रेन अहमदाबाद से मुंबई के बीच चलाई जानी है, जो भारत की पहली बुलेट ट्रेन होगी। ये साबरमती से शुरू होकर मुंबई तक चलेगी, जिसके बीच दूरी 508 किलोमीटर की है। इस दूरी को ये बुलेट ट्रेन 320 किलोमीटर प्रति घंटा से तय करेगी। ये ट्रेन साबरमती से मुंबई तक का सफर सिर्फ 2 से 3 घंटे में पूरा कर लेगी। इस ट्रेन के प्रोजेक्ट में जापानी टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया गया है। 2017 में इस प्रोजेक्ट को मंजूरी मिली थी और 2019 में इसका काम शुरू हो गया था। ये प्रोजेक्ट पूरा होने में 2028 तक का समय लगेगा। पहले इसमें 8 स्टेशन बनाए जाने थे, जिन्हें बढ़ाकर अब 11 कर दिया गया है। ये ट्रेन भारत में नए रोजगार तो उत्पन्न करेगी ही, और ऐसी ही 5 बुलेट ट्रेन 2035 तक पूरे भारत में चलाई जानी है। आपको क्या लगता है ये बुलेट ट्रेन कब शुरू होगी? कमेंट बॉक्स में जरूर बताना।